नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मनवीनू ब्लॉग में। मैं हूँ मंजू। फ्रेंड, ठंड का मौसम आ रहा है और ऐसे बदलते मौसम के कारण सरद गरम से सर्दी खांसी, गले में खराश का, आवाज़ का बदल जाना और ख़ास तौर पर यह बच्चों को बहुत जल्दी इफ़ेक्ट करता है। तो हम आज रसोई के ही उपयोगी सामग्री से सर्दी खांसी को दूर भगाने वाली दवा बनाएंगे। यह दवा बहुत असरदार होती है, तो इसके लिए आपको वीडियो को स्किप बिल्कुल मत कीजिएगा। तो यहाँ पर मैंने लिया है पिपली, इसको पीपल भी बोलते हैं, पिपरी भी बोलते हैं। अंदर छोटे छोटे दाने होते हैं इसमें। यह सर्दी खांसी के लिए ना बहुत ज़रूरी होता है। तो यहाँ पर मैंने 8 पीस लिया है पिपली को, और यहाँ पर छोटे 2 मैंने सौंठ लिया है जिसको ड्राई जिंजर कहते हैं, और साथ में ही मैंने 1 टीस्पून क्या कहते हैं इसको काली मिर्च लिया है, और यहाँ पर 8 पीस ही मैंने यहाँ पर लौंग लिया है, और यहाँ पर 1 टीस्पून मैंने सौंफ भी लिया है, और साथ में ही छोटे टुकड़ा दालचीनी का है। इन सभी को मिला के एक असरदार दवा बनाएंगे। यह दवा बहुत कारगर है सर्दी खांसी को दूर भगाने के लिए। तो इसको ना हमें थोड़ा सा ड्राई रोस्ट करना है। तो चलिए चलते हैं हम अपनी गैस की तरफ, और इसको हम थोड़ा सा ड्राई रोस्ट करते हैं। तो मैंने यहाँ पर ना गैस जला लिया है और कढ़ाई ना भी तेज़ आंच में रखी है। जब हमारी कढ़ाई थोड़ी गर्म हो जाएगी, फील होगा कि हाँ ये गर्म हो गई है, हीट आएगा, तब हम ना इसमें ये जो मोटे मोटे होते हैं ना, जो ज़्यादा मोटे हैं, जैसे कि पिपली हो गया, सौंठ हो गया, इसको हम डाल के आगे भूनेंगे। सभी को एक साथ नहीं डालेंगे, पहले इन दोनों को हल्का सा भून लेंगे। भूनना मतलब इसका कलर वलर चेंज नहीं करना है, बस हल्का सा इसको गर्म करना है, ताकि इसमें जो हल्की सितंगी होती है ना, इसको क्या कहते हैं, नमी होती है, वो चली जाए। और मैंने यहाँ पर देखिए गैस एकदम लो कर दिया है। मीडियम या हाई में इसको मत भूनिएगा, एकदम लो करके ही इसको भूनिएगा। तो जब हम इसको टच करेंगे ना तो एकदम सॉफ्ट हो जाता है। पिपली जब भूनते हैं ना तो एकदम सॉफ्ट हो जाता है, एकदम मतलब कि जल्दी से आसानी से टूट जाता है। और जो अच्छी पकी पिपली होती है ना, उसको एकदम दाने दाने इस टाइप से अलग भी हो जाते हैं। तो ये हमारा हो गया है। अब इसी में और जो सामग्री थी ना, इसको भी हम डाल के भून लेंगे। तो इसको ना एकदम भूनना नहीं है कि कलर चेंज कर देंगे, कलर चेंज नहीं करना, बस इसको एकदम गर्म करना है ताकि ये आसानी से पिस जाए, क्योंकि ठंडी हो जाएगी तो ये सारी चीज़ ना एकदम कड़क हो जाएंगे और आसानी से पिस जाएंगे। तो अगर आपके बच्चे रात को सो नहीं पाते हैं सर्दी खांसी के कारण, तो यह ना बहुत ही असरदार दवाई है, आप इसे ज़रूर बनाइएगा। तो यहाँ पर मैंने गैस को कर दिया है बंद, और इसी बंद में जो हमारी, क्योंकि कढ़ाई हमारी गर्म है, तो अभी इसको हम चलाते जाएंगे। जब ये ठंडी हो जाएगी ना, तब हम इसको मिक्सर ग्राइंडर में, जार में डाल के इसको पीसेंगे भी। फ्रेंड्स, आपको यह रेमेडी कैसी लगी, अगर और ये वीडियो आपको कैसा लगा, आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। साथ ही साथ वीडियो को लाइक करें और शेयर तो कर ही दीजिएगा। और अगर ये रेमेडी अच्छी लगी और आपने इसे ट्राई किया, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब तो करिए, ज़रूर ही करिएगा। और साथ ही साथ ना जो बेल का आइकन होता है ना, उसको भी प्रेस कर दीजिएगा, और फिर ताकि ना जब भी मैं नया वीडियो डालूँ ना, तो आपको उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। तो यहाँ पर जो जो अदरक था ना, मैं इसको थोड़ा दरदरा कर दी हूँ ताकि ये आसानी से पीस जाए। और अब इसको हम पीस के आते हैं। तो चलिए पीस के आते हैं। तो ये देखिए इसका अच्छा सा पाउडर बनके तैयार हो गया है। तो अभी ना हम इसको चालेंगे, क्योंकि अभी थोड़ा थोड़ा जो इसमें सोंठ वगैरह का थोड़ा रेशा होता है ना, वो रह जाता है। तो इसको हम चाल लेते हैं चलने में, और चालने के बाद ना इसमें जो हल्का वेस्ट होता है ना, वो ज़्यादा नहीं निकलता है। और जो इसका बड़े बड़े जो दाने और जो बड़े बड़े वेस्ट निकलेंगे ना, इसको आप फेंकिएगा नहीं, इसकी आप चाय में डाल के बना लीजिएगा, बहुत असरदार होगा चाय भी। तो ये देखिए हमारा पाउडर बनके हो गया है तैयार। तो अभी हम ना इसको कांच के एक जार में डालेंगे। कोशिश कीजिएगा कि जब ये दवा बनाए ना, तो आप कांच का ही बर्तन ले। इससे क्या होगा ना कि हमारी दवा थोड़े दिन तक रहती है। तो मैं यहाँ पर इसमें जो बनाऊँगी ना इस जार में, तो ये मेरे लिए तो ये 15 दिन का काम कर जाता है। और ये जो दवा, ये जो शीशी मैंने लिया है ना, वो 250 ग्राम की शीशी है। 15 दिन मेरा चल जाता है। 15 दिन बाद मैं फिर दोबारा बनाती हूँ। तो यहाँ पर देखिए इसमें डाल दी हूँ। अभी एक मेन इंग्रेडिएंट है सर्दी खांसी के लिए, गले में जुकाम हो गया, खरखश हो गया, इस सब के लिए ना ये बहुत असरदार है। ये है शहद। मैंने यहाँ पर शहद लिया है, शुद्ध शहद है ये, हमारे यहाँ आराम से मिल जाते हैं शुद्ध शहद। तो अगर आप कोशिश करिएगा ना कि अगर आप शहद लें ना, तो शुद्ध शहद ही ले, जिससे कि ना ये दवाई बहुत अच्छे से असर करती है। अगर आप मिलावट वाला, जैसे चीनी गुड़ जिसमें मिला होता है ना, तो वो ना असर भी नहीं करती है, और शायद किसी किसी को तो नुकसान भी कर देती है, क्योंकि शक्कर वगैरह रहता है। और सर्दी खांसी में तो वैसे भी शक्कर या चीनी को ना अवॉइड ही करते हैं कि भाई और सर्दी हो जाएगी, शक्कर चीनी नहीं खाया जाता है। तो यहाँ पर मैंने शुद्ध शहद ही लिया है।
तो अब ना इसको हम चला लेंगे बढ़िया से। और क्योंकि अब ये ना अभी फूलेगा, मैंने यहाँ पर ना 200 ग्राम तक शहद डाला है और अभी ये फूलेगा। और जैसे हमने पाउडर भले थोड़ा सा था, लेकिन ये पूरी मेरी 250 ग्राम की शीशी ना भर जाएगी, इतना हो जाता है ये। तो अभी ये इसका ना आप कंसिस्टेंसी देख सकते हैं, स्ट्रक्चर सब इसका आप देख सकते हैं कैसा है ये देखिए। तो अभी ये ना भीगा नहीं है बढ़िया से, इसको ना रात भर मैं ऐसे ही ढक के बढ़िया ढक्कन लगा के रख दूँगी। तो ये ना फूल के ना थोड़ा ज़्यादा भी हो जाएगा, जैसे यहाँ तक नीचे तक था ना तो ऊपर तक थोड़ा सा फूल जाएगा। तो अभी हम इसको ढक्कन लगा के रख देते हैं। तो फ्रेंड्स, ये ना जैसे कि छोटे बच्चों को ही नहीं, ये बड़ों को भी ना बहुत असरदार होती है। और मैं तो इसका 9 साल का मेरे को तो इसका अनुभव है, तो मैं अच्छे से कह सकती हूँ कि दोनों लोगों को ना बहुत असरदार करेगी। ये देखिए यहाँ इतने से इतना फूल गया, अब इसमें और शहद डालूँगी क्योंकि बहुत गाढ़ा है। इसको ना रात को सोते समय आप अपने बच्चों को पिलाएँ, खिलाएँ। और ना खाने के बाद ना इसको पानी बिल्कुल मत पिलाइएगा, और हो सके तो कुल्ला ज़रूर करवा लीजिएगा, लेकिन पानी मत पिलाइएगा। पानी पिलाने से ना ये दवा धीरे धीरे फिर असर करने लगती है। फ्रेंड्स, इसको आप बनाइए और बताइए कि आपको यह असर किया कि नहीं किया। तब तक के लिए खुश रहिए, स्वस्थ रहिए। नमस्कार, बाय बाय।